गाइस, दीप्स लव टैरो 555 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो लेट्स सी गाइस, ये एक 30 प्लस स्पेशल वीडियो है। जो भी लोग 30 ईयर्स से अबव हैं, 30 ईयर्स के हैं एंड उससे अबव है, ये वीडियो उनके लिए है स्पेशली कि उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, कैसे दिखते होंगे, क्या प्रोफेशन उनके रह सकते हैं एंड और क्या मैसेजेस राधे श्याम, मेरे लॉर्ड कृष्णा, मेरी राधा रानी बताना चाहती हैं, माय एंसेस्टर्स, माय स्पिरिट गाइड्स आप लोगों को बताना चाहते हैं, वो मैं यहाँ पे कन्वे करने की कोशिश करूंगी। ये एक कलेक्टिव रीडिंग है गाइस, सो कीप एन ओपन माइंड। यहाँ पे मिक्स्ड एनर्जीज कैच हो सकती हैं, सो पॉजिटिवली चीज़ों को लीजिएगा एंड जो चीज़ें रेजोनेट नहीं करती हैं आप उसको ऑफ कोर्स रहने दीजिएगा और लोगों के लिए छोड़ दीजिएगा। सो लेट्स स्टार्ट विद योर रीडिंग गाइस। राधेश्याम, यूनिवर्स, डिवाइन प्रभु, प्लीज गाइड मी फॉर द कलेक्टिव। जो भी 30 प्लस ईयर्स के हैं उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, प्लीज गाइड मी फॉर द कलेक्टिव। जो लोग भी इस वीडियो तक आएंगे उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, 30 प्लस ईयर्स के जो लोग हैं उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे प्रभु, प्लीज गाइड मी फॉर द कलेक्टिव्स। प्लीज गाइड मी फॉर द कलेक्टिव, उनके फ्यूचर स्पाउस। ओके ओके, आई हैव द 5 ऑफ wands। जो लोग भी इस वीडियो तक आएंगे, ओके, काफी स्ट्रॉन्ग मैसेजेस मिल रहे हैं गाइस। अभी 2 कार्ड से ही आपको पता लग रहा होगा। लेट्स सी आगे क्या होता है। पास के जो लोग हैं उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे। ओके, 8 ऑफ पेंटिकल्स, 30 प्लस। ओके, कार्ड यहाँ पे फ्लिप हुआ। ओ माय गॉड, द डेविल, जस्टिस, ब्यूटिफुल। 30 प्लस के जो लोग हैं उनके फ्यूचर स्पाउस। ओके, द एम्परर। 30 प्लस के जो लोग हैं उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, 30 प्लस के फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे। ओके, ये कार्ड आना चाहता है, ये भी 5 ऑफ कप्स, पेज ऑफ पेंटिकल्स, 30 प्लस के जो लोग हैं। ओके, 10 ऑफ स्वॉर्ड। यस, सो गाइस बहुत पावरफुल मैसेजेस हैं, प्लीज डोंट गेट ट्रिगर्ड। ओके, क्योंकि आगे हम और भी देखेंगे, अपीयरेंस देखेंगे, प्रोफेशन देखेंगे। 6 ऑफ स्वॉर्ड्स। ओके गाइस, यहाँ पे है 8 ऑफ wands। ऑल राइट, सो गाइस यहाँ पे अगर मैं आपकी पास्ट एनर्जीज चेक करूँ, ऑफ कोर्स यहाँ पे आप कार्ड्स देख सकते हैं कि पास्ट में आपके रिलेशनशिप्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं रहे हैं, राइट। विद द डेविल कमिंग इन योर रीडिंग, इट वाज अ वेरी डोमिनेटिंग रिलेशनशिप। इट वाज बेसिकली बेस्ड ऑन लस्ट एंड सेक्सुअलिटी। अट्रैक्शन भले ही हो बट इट वाज नॉट लव, इट वाज प्योरली लस्ट एंड बहुत ज़्यादा सेक्सुअल लेवल पे ही था ये रिलेशनशिप। यू आर फीलिंग सफोकेटेड, या आपके पर्सन भी, यू बोथ वर फीलिंग सफोकेटेड। ये रिलेशनशिप एब्यूसिव हो गया था, जरूरी नहीं फिजिकल एब्यूज ही हुआ हो, मेंटल एब्यूज नाउ डेज इज अ बिग थिंग गाइज। गैस लाइटिंग, साइलेंट ट्रीटमेंट, नेगेटिविटी ऑल अराउंड, ऐसी ऊर्जा यहाँ पर है। एंड आपको आपके पास पर्सन से ना काफी नेगेटिव अटैचमेंट थी। एक होती है पॉजिटिव अटैचमेंट कि आपस में 2 लोग आए एंड दे आर ग्रोइंग पॉजिटिवली, राइट। लेकिन इस पर्सन ने आपको दुख, दर्द, पीड़ा के अलावा कुछ नहीं दिया। मेंटल टेंशन के अलावा इस पर्सन ने आपको कुछ नहीं दिया है। ऐसी ऊर्जा काफी लोगों के लिए पास्ट में आ रही है। यू हैड अ लॉट ऑफ फाइट्स, लॉट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स, आपके पॉइंट ऑफ व्यू ही नहीं मैच होते थे एक दूसरे से। बहुत लड़ाइयाँ यहाँ पे नजर आ रही हैं काफी लोगों के लिए। थर्ड पार्टी सिचुएशन भी यहाँ पे नजर आ रही है। विद 10 ऑफ स्वॉर्ड्स डेफिनेटली यहाँ पे ओवर थिंकिंग है। 9 ऑफ स्वॉर्ड्स भी है, स्लीपलेस नाइट्स हैं, बिकॉज यहाँ पे विद 9 के बाद इमिडिएटली 10 ऑफ स्वॉर्ड्स भी हैं। ऐसी वाइब यहाँ पे निकल के आ रही है। 5 ऑफ कप्स बिल्कुल ऐसा शो कर रहा है कि यू गाइज आर नॉट फीलिंग गुड एट ऑल। उसी चीज को, अपने पास को ही पकड़ के बैठे हो गाइज एंड यू आर नॉट सीइंग द ब्लेसिंग्स जो आपको मिली हुई हैं। आप यही सोच सोच के बहुत रोते हो रात भर, या बेसिकली देर इज अ टोन ऑफ एंजाइटी, डिप्रेशन, हेडेक, माइग्रेन, साइनस, बैक एक, बॉडी एक, बिकॉज आपको लग रहा है यू हैव बीन बैक स्टैब्ड एंड यहाँ पे आपके साथ ये चीज हुई भी है। ऐसी ऊर्जा यहाँ पर है। जब इस पर्सन का मन करता था तो ये आपसे बातें करते थे, चीजें करते थे, बट जब आपको इनकी जरूरत होती थी
यू हैव बीन ऑलवेज लेफ्ट अलोन, ऐसी आपको फीलिंग आती थी। ओके, सो नेवरदलेस आप फ्यूचर स्पाउस की अगर बात करें गाइस, तो जो भी आपकी लाइफ में हुआ ना पास्ट में, यू विल बी गेटिंग एन ऑफर वेरी सून फ्रॉम समवन। यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स है, हो सकता है यहाँ पे जो लोग देख रहे हैं, हो सकते हैं काफी लोगों के लिए ये पर्सन थोड़े से आपसे छोटे हो सकते हैं, या फिर बिल्कुल पेज ऑफ पेंटिकल्स ऐसे बताता है कि बिल्कुल फ्रेश एनर्जी, फ्रेश ऑफर, लव लाइफ में फ्रेशनेस। ओके, सो बिल्कुल आपको यहाँ पे ऑफर आते हुए मिल रहा है। एंड विद 6 ऑफ स्वॉर्ड्स कमिंग इन योर रीडिंग, सम ऑफ यू आर ट्राइंग टू मूव ऑन, एंड काफी लोगों ने तो मूव ऑन कर भी लिया है, ऐसी ऊर्जा भी यहाँ पर है। काफी लोग यहाँ पे मुझे मैरिड भी नजर आ रहे हैं विद द चाइल्ड। ओके, बच्चे हो सकते हैं आपके, ऐसी ऊर्जा यहाँ पर निकल के आ रही है। कुछ लोग यहाँ पे काफी बड़े भी मुझे लग रहे हैं। ओके, वैसे ये वीडियो 30+ के लिए है, ऑफ कोर्स एज ब्रैकेट कोई नहीं है, मुझे 50s में भी नजर आ रहे हैं कुछ लोग जो यहाँ पे देख रहे हैं। ओके, एंड यहाँ पे ऐसा भी मुझे लग रहा है कि जो भी कुछ हुआ आपकी लाइफ में पास्ट में विद द पास्ट पर्सन, हो सकता है यहाँ पे उनके फादर फिगर ये थर्ड पार्टी बन के आए हों, ऐसा भी हो सकता है, क्वाइट पॉसिबल विद द एम्परर कमिंग इन योर रीडिंग। या फिर आपके जो पर्सन है उनको, उनके जो डिसीजंस हैं उनके फादर डोमिनेट करते हों, ऐसी वाइब भी यहाँ पे आ रही है गाइस। सो गाइस, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगी कि 555 एंजल नंबर इज कमिंग वेरी स्ट्रॉन्ग इन योर रीडिंग। 6, 15, 24, 666 नंबर, 66 नंबर, 2, 11, 20, 222 नंबर इज कमिंग वेरी स्ट्रॉन्ग। 8, 17, 26, 4, 13, 22, 31, ये सारे डीओबी सुपर स्ट्रॉन्ग है। एंड अगर मैं यहाँ पे बात करूँ ज़ोडिएक्स की सन मून राइजिंग, तो वो है यहाँ पे कैप्रिकॉर्न, लिब्रा काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, एंड एरीज काफ़ी स्ट्रॉन्ग निकल के आ रहा है, टॉरस है, वर्गो है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, एरीज है, सैजिटेरियस है, लियो है, ये सारे ज़ोडिएक्स यहाँ पे है गाइस। ओके, सो ये जो पर्सन है बहुत सडनली आपकी लाइफ में आएंगे, एंड जब ये सब चीज़ें हो चुकी होंगी ना आपके साथ, एब्यूसिव रिलेशनशिप, समवन रियली बैकस्टैब्ड यू, एंड आप बहुत ही वरीसम फेज में होंगे, कॉन्फ्लिक्ट से डील कर रहे होंगे, तब ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे एज अ रे ऑफ होप, एज अ रे ऑफ फ्रेशनेस। ओके, लॉयर हो सकते हैं, ऑफ कोर्स किसी गवर्नमेंट जॉब में हो सकते हैं, इनके पास स्टेबल फाइनेंसेस हैं, अथॉरिटी है, गवर्नमेंटल पोजीशन है, जॉब है, ऑफ कोर्स किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में हो सकते हैं, ऑफ कोर्स आर्मी में हो सकते हैं। दिस पर्सन इज वेरी पैशनेट एंड दिस पर्सन इज वेरी हार्ड वर्किंग। ऑफ कोर्स इनके पास कोई स्किल है, आप इनसे अपनी वर्क प्लेस पे मिल सकते हो, ऐसी ऊर्जा यहाँ पे है। आईटी में हो सकते हैं ये पर्सन, साइकोलॉजिस्ट हो सकते हैं, साइकैट्रिस्ट हो सकते हैं, डिबेट्स करने का इनको काफी शौक है, जज हो सकते हैं, हॉस्पिटैलिटी फील्ड में हो सकते हैं ये, एक्यूपेंचर स्टफ में हो सकते हैं, सम काइंड ऑफ हीलिंग मोडालिटी में हो सकते हैं, फिटनेस हीलिंग मोडालिटी जैसे एक्यूपेंचर, कपिंग थेरेपी, ऐसे कोई जो थेरेपी करते हैं उस चीज़ में ये पर्सन हो सकते हैं। किसी ऐसे प्रोफेशन में हो सकते हैं जहाँ पे शिप्स हों, नेवी जैसे है, या फिर बोट्स, राइट, इनका बोट्स का बिजनेस जैसे बोटिंग, सम काइंड ऑफ दैट मुझे यहाँ पे आ रहा है। वेरी कंपेटिटिव, पॉइंट ऑफ व्यू इनके काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। दिस पर्सन इज अ लर्नर गाइस, चाहे इनकी एज कितनी भी हो, ये न्यू न्यू चीज़ें सीखते रहते हैं, अपने स्किल को डेवलप करते रहते हैं, ऐसी ऊर्जा इस पर्सन की है। एविएशन इंडस्ट्री में हो सकते हैं, कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में हो सकते हैं, जर्नलिस्ट हो सकते हैं, पायलट हो सकते हैं, ऑफ कोर्स ट्रैवलिंग, टूर्स एंड ट्रैवल इसमें हो सकते हैं, ऐसी ऊर्जा यहाँ पर आ रही है। यहाँ पे है ऑफ कोर्स 8 ऑफ वांड्स, एंड अब यहाँ पे एम्प्रेस भी आ गई हैं। सो एम्परर एंड एम्प्रेस, सो योर मदर फादर विल प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन योर मैरिज गाइज। ऑफ कोर्स मैरिज, ऑफ कोर्स यहाँ पे अरेंज मैरिज लग रही है मुझे, ऐसी ऊर्जा यहाँ पे है। एंड यहाँ पे आपके जो इन लॉज होंगे काफी अबंडेंट होंगे गाइज, काफी ऐसे किसी घर से होने वाले हैं ये पर्सन, आपके फ्यूचर स्पाउस, जो काफी अथॉरिटी वाला खानदान है। ये पर्सन के फादर पॉलिटिशियन भी हो सकते हैं, राइट, ऐसी भी यहाँ पे ऊर्जा है। काफी ऊंचे ओहदे पे ये पर्सन के फादर हैं, एंड ये पर्सन खुद भी बहुत ऊंचे ओहदे पे हैं। वाओ, ये पर्सन आपको जो चैलेंजिंग टाइम है ना गाइस,
उससे बाहर निकालेंगे। यस, 9 ऑफ कप्स, अच्छे से मैनिफेस्ट करो। ये पर्सन आपकी विश फुलफिलमेंट है गाइस, बहुत कंटेंटेड है ये पर्सन, इमोशनली बहुत कंटेंटेड है। यहाँ पे 4 ऑफ स्वॉर्ड्स, काफ़ी लोग ना यहाँ पे ब्रेकअप से जो भी हुआ आपके साथ हील कर रहे हो अब आप, यू आर इन योर हीलिंग फेज विच इज़ अमेजिंग, क्योंकि यहाँ पे 4 ऑफ स्वॉर्ड्स है। ऐसी यहाँ पे ऊर्जा है गाइस। फिजियोथेरेपिस्ट ये पर्सन हो सकते हैं। यस, कुछ कम्युनिकेशन यहाँ पे आपको आ सकता है फॉर श्योर, एंड बहुत जल्दी आ सकता है। विद इन 8 डेज की भी यहाँ पे ऊर्जा है, 8 to 11 डेज की यहाँ पे ऊर्जा है। 1 मंथ के अंदर किसी का कम्युनिकेशन आ सकता है, आपको मैरिज का प्रपोजल आ सकता है गाइस। एंड यहाँ पे सोशल मीडिया के थ्रू भी आप इस पर्सन से मिल सकते हो। वेरी गुड लुकिंग पर्सन, एंड एज चाहे इनकी कितनी भी हो, लगेंगे ये छोटे ही, एंड काफ़ी लोगों के लिए ये पर्सन आपसे छोटे ही हैं। ऐसी वाइब यहाँ पर आ रही है, वेरी प्योर पर्सन, ऐसी यहाँ पे ऊर्जा आ रही है। प्रभु और क्या बताना चाहते हैं, प्रभु और क्या बताना चाहते हैं, प्लीज गाइड मी। ओके, यहाँ पे है 7 ऑफ कप्स। तो ये पर्सन एडवर्टाइजिंग, जर्नलिज्म, ऐसे किसी फील्ड में हो सकते हैं गाइस। एक्सप्लोरर हो सकते हैं, ऐसी वाइब इनकी है। एंड आप किसी पर्सन को अगर स्टॉक कर रहे हो, सो प्लीज स्टॉक मत करो गाइस। आपको लग रहा है दैट यू हैव बीन यूज्ड, क्योंकि यहाँ पे 7 ऑफ स्वॉर्ड्स है। 7 ऑफ स्वॉर्ड्स मुझे यही बताता है कि जिस भी पर्सन का काम बना वो आपको छोड़ के निकल गए, ऐसी वाइब यहाँ पे आ रही है। ओके, यहाँ पे साइलेंट ट्रीटमेंट, गैस लाइटिंग बहुत निकल के आ रही है। एंड काफ़ी कम लोगों के लिए वैसे मुझे यहाँ पे रिकन्सिलिएशन का कोई स्कोप नहीं नज़र आ रहा है, बट जिस पर्सन को आप स्टॉक कर रहे हो सकता है उनकी कोई कम्युनिकेशन आए, बट ये बहुत कम लोगों के लिए है। वैसे सबके लिए यहाँ पे एंडिंग ही नज़र आ रही है, एंड न्यू फ्रेश बिगनिंग यहाँ पे नज़र आ रही है गाइज। 7 ऑफ स्वॉर्ड्स मुझे ये भी बताता है कि आपकी जो फ्यूचर स्पाउस हैं, उनका जो प्रोफेशन है वो आर्मी रिलेटेड किसी चीज में हो सकता है फॉर श्योर। ऐसी ऊर्जा यहाँ पर आ रही है। तो लेट्स सी और क्या मैसेजेस हैं। प्रभु 30+ के लोग जो यहाँ तक आएंगे, उनके फ्यूचर स्पाउस के बारे में कोई मैसेज दीजिए, उनके फ्यूचर स्पाउस के बारे में मैसेज दीजिए, फ्यूचर स्पाउस के बारे में मैसेज दीजिए। दिस पर्सन इज वेरी गुड लुकिंग गाइज, बहुत स्टाइलिश है। अभी हम और देखेंगे अपीयरेंस क्या आती है। हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन, सो यस गाइज, कॉन्वर्सेशंस आप बहुत खुल के करेंगे, बहुत ऑनेस्टली करेंगे। एंड यहाँ पे कम्युनिकेशन का काफ़ी रोल है आप लोगों को मिलवाने में, सोशल मीडिया का काफ़ी रोल मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये पर्सन आपको खुद प्रपोज करेंगे, एंड आप भी काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो कि कोई आपको ऑफर दे एंड आप अपनी लव लाइफ को अच्छा बना सकें। राधेश्याम, यूनिवर्स, डिवाइन, प्रभु प्लीज गाइड मी फॉर द कलेक्टिव्स। जो लोग भी यहाँ पर इस वीडियो तक आएंगे, उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे। 30+ स्पेशल रीडिंग, 30+ ईयर्स के लोग हैं, जो 30+ ईयर्स के लोग हैं, उनके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे प्रभु। और क्या बताना चाहते हो फॉर 30+, और क्या बताना चाहते हो प्रभु, प्लीज गाइड मी फॉर 30+, और क्या बताना चाहते हैं प्रभु। यहाँ पे है सेपरेशन, सो यस गाइस, यू गाइस आर इन सेपरेशन with your past person of course। प्रभु और क्या है मैसेज, और क्या है प्रभु, और क्या मैसेज है। ओके, यहाँ पे अनरिक्वेटेड लव एंड रिट्रीट। सो गाइज, आप जिस भी रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हो, तो यहाँ पे डिवाइन मैसेज दे रहे हैं, देयर इज नॉट इनफ अट्रैक्शन और केमिस्ट्री टू कीप दिस रिलेशनशिप गोइंग। ओके, सो जिस भी रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हो ना गाइज, आपको लेट गो करना पड़ेगा उसको, पास्ट में नहीं रहना है, ठीक है। ऐसी ऊर्जा यहाँ पे आ रही है। विद द रिट्रीट कमिंग इन योर रीडिंग, आप अपने फ्यूचर स्पाउस के साथ बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम यहाँ पे स्पेंड करते हुए नजर आएंगे, हॉलीडेज पे जाते हुए नजर आएंगे, ऐसी ऊर्जा यहाँ पे है। एंड जब ये पर्सन आपके साथ होंगे तो यू गाइज विल डिसकनेक्ट फ्रॉम द वर्ल्ड। आपको और कोई चाहिए ही नहीं होगा, ना आप इंटरेस्टेड होंगे और लोगों से बात करने में एंड ऑल दैट। आप दोनों ही बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे, आप दोनों को किसी की भी ज़रूरत नहीं होगी। ब्यूटिफुल प्रभु, और कोई मैसेज कलेक्टिव्स के लिए, और कोई मैसेज कलेक्टिव्स के लिए, और कोई मैसेज इनकी फ्यूचर स्पाउस से रिलेटेड, गाइडेंस से रिलेटेड प्रभु, गाइडेंस से रिलेटेड और कोई मैसेज, गाइडेंस से रिलेटेड और कोई मैसेज, फ्यूचर स्पाउस से रिलेटेड और कोई मैसेज प्रभु, फ्यूचर स्पाउस से रिलेटेड और कोई मैसेज, गाइडेंस से रिलेटेड, गाइडेंस। ओके, सो यहाँ पे गाइस को डिपेंडेंसी है, सो आपको किसी पर भी डिपेंडेंट नहीं रहना। यू डोंट हैव टू बी नेगेटिवली अटैच्ड,
विद एनीवन, क्योंकि यहाँ पे मैसेज है एडिक्शंस आर अफेक्टिंग योर रोमांटिक लाइफ। दो कार्ड्स एडिक्शंस दिखाते हैं, पहला डेविल एंड दूसरा सेवन ऑफ कप्स। ओके, सो यहाँ पर डेविल और सेवन ऑफ कप्स दोनों है आपकी रीडिंग में। सो आपको ना किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना ज़्यादा, खासकर ये जो पास्ट का नेगेटिव रिलेशनशिप है ना, इस पर तो बिल्कुल डिपेंडेंट नहीं होना। ओके, एंड ये जो पर्सन है ना गाइस, जो आपकी फ्यूचर स्पाउस है, ओके, यहाँ पे है पास्ट लाइफ रिलेशनशिप, तो ये पर्सन आपके पास्ट लाइफ लवर है गाइस, विच इज अमेजिंग। पास्ट लाइफ रिलेशनशिप आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हैं। एंड ये जो पर्सन है ना गाइस, ये काफ़ी टाइम देंगे। अगर आपके बीच में कुछ ऐसे डिफरेंसेस भी होते हैं ना, पॉइंट ऑफ व्यू के भी डिफरेंसेस होते हैं, तो ये पर्सन काफ़ी अच्छे से आपको समझाएंगे। दिस पर्सन विल नेवर गिव अप ऑन यू। काफ़ी लोग होते हैं ना, अगर उनके मन मुताबिक चीज़ नहीं होती, सो दे प्रेफर टू वॉक अवे। एस्केपिस्ट एटीट्यूड इस पर्सन का नहीं है। ये पर्सन आपको अच्छे से समझाएंगे, बिठाएंगे, एंड दिस पर्सन विल डेफिनेटली वर्क ऑन दिस रिलेशनशिप। कई लोग होते हैं ना, रिलेशनशिप में सिर्फ एक ही जना कर रहा होता है काम, सिर्फ एक ही पर्सन सब कुछ बोझ ढो रहा होता है। नहीं, ऐसा ये पर्सन नहीं है गाइस, आपके फ्यूचर स्पाउस ऐसे नहीं है। यू बोथ विल बी म्यूचुअली वर्क टुवर्ड्स अ सॉलिड फाउंडेशन, क्योंकि ये जो लव है ना, आपका पास्ट लाइफ रिलेशनशिप वाला प्यार है, इट इज स्पिरिचुअल कनेक्शन एज वेल। ओके, सिर्फ लस्ट के बेसिस पे कोई प्यार नहीं है। ये जो पहले आपका रिलेशनशिप रहा था, इमोशंस की कमी थी, सिर्फ बॉडी एंड फिजिकल लेवल पर ही वो प्यार था, इसीलिए बहुत जल्दी चला भी गया एंड बात बन नहीं पाई। क्योंकि डिवाइन स्पिरिचुअली लोगों को कनेक्ट करते हैं, फिजिकली लेवल पे तो सभी कनेक्टेड होते ही हैं, आजकल का जो ट्रेंड चल रहा है, बट स्पिरिचुअली बहुत कम कनेक्ट हो पाते हैं। सो आप लोग अपने फ्यूचर स्पाउस से स्पिरिचुअली भी कनेक्टेड रहोगे गाइस, विच इज अमेजिंग। कॉन्ग्रेचुलेशंस। प्रभु प्लीज गाइड करें अपीयरेंस के लिए, प्लीज गाइड करें। जो लोग भी इस वीडियो तक आएंगे उनके फ्यूचर स्पाउस की अपीयरेंस के बारे में प्लीज गाइड करें। और कार्ड्स ले लेती हूँ गाइस। अपीयरेंस एंड प्रोफेशन के बारे में प्लीज गाइड करें। अपीयरेंस, प्रोफेशन, okay guys, this person is very charming, very mesmerizing, very elegant, very stylish, कॉन्फिडेंट भी बहुत है ये पर्सन। एंड अगर आप फीमेल्स के लिए देख रहे हैं ना गाइस, इनको इयररिंग्स पहनना बहुत पसंद है एंड इनकी आईज बहुत ब्यूटीफुल हैं। हो सकता है इनको लेंसेज लगाने का शौक हो। एंड वाइट नेल पेंट, यस वाइट नेल पेंट, या तो आप लगाती हैं अगर आप फीमेल हैं। एंड जो लिप शेड है ना, कोरल काइंड ऑफ लिप शेड इनको पसंद है। एंड आईज का ब्यूटीफुल सा काजल, मस्कारा, विंग्ड लाइनर बहुत सुंदर ये अप्लाई करती है। बोल्ड आई लाइनर्स, कई होते हैं ना लोग बहुत पतले आई लाइनर्स अप्लाई करती हैं, लेकिन ये जो आपकी फ्यूचर स्पाउस है, फ्यूचर वाइफ है, ये थोड़ा बोल्ड आई लाइनर अप्लाई करेंगी, काजल अप्लाई करेंगी। एंड ये जो पर्सन है, काफ़ी इनकी आईज सुंदर है, ब्यूटीफुल। तो ये जो पर्सन है, आपकी जो फ्यूचर स्पाउस है, कैप, हैट ऐसी कोई चीज़ पहनते होंगे सिर पे, टर्बन हो सकता है, या आपकी कोई रिलीजियस कैप हो सकती है, ऐसी भी यहाँ पे वाइब है गाइस। ब्लू ब्लैक इनका फेवरेट कलर है। अगर आप मेल्स के लिए देख रहे हो, शॉर्ट्स पहनना इनको बहुत पसंद है। दिस पर्सन इज फुल ऑफ इमोशंस, चैरिटी करना इनको बहुत पसंद है। हाथ में कुछ ये ब्रेसलेट काइंड ऑफ पहनते होंगे, चाहे मेल हो वो भी पहनते होंगे, फीमेल्स हैं तो ऑफकोर्स कुछ हाथ में पहनती होंगी। अगर आप फीमेल्स के लिए देख रहे हैं गाइस, स्लिंग बैग इनको टांगने का काफ़ी शौक होगा, बाल कलर करने का काफ़ी शौक होगा, क्लिप लगाने का, साइड में क्लिप लगाने का काफ़ी शौक है इनको, स्लीपर्स पहनने का काफ़ी शौक है। आप इनको रोड ट्रिप पे मिल सकते हो, ऐसी ऊर्जा भी है। ये पर्सन काफ़ी स्किलफुल है। एंड कुछ लोगों के लिए यहाँ पे अगर आप मेल्स के लिए देख रहे हो ना, तो भी इनके बाल लंबे हैं, हो सकता है ये सिख हो एंड बाल लंबे हो एंड टर्बन पहनते हो, ऐसी ऊर्जा भी यहाँ पर है। वाओ, आई हैव द एम्प्रेस वंस अगेन। तो यस, बहुत जल्दी आप प्रेग्नेंट हो जाओगे इनके साथ, ऐसी ऊर्जा यहाँ पर है। वाइट कलर इनका फेवरेट हो सकता है, वाइट एंड पर्पल मैक्सी ड्रेस पहनना इनको बहुत पसंद है। वेरी काम पर्सन। इनका हेयर कलर अगर आप लेडीज के लिए देख रहे हो तो ब्लैक टू डार्क ब्राउन ही आ रहा है, आई कैनॉट सी ब्लॉन्ड। ओके,
मैक्सी ड्रेसेस, स्लीवलेस ड्रेसेस पहनने का इनको काफी शौक है गाइस। प्रेगनेंसी बहुत जल्दी होगी इनकी, फर्टाइल है बहुत ये पर्सन, ऐसी ऊर्जा है। एंड ऑफ कोर्स अगर आप फीमेल्स देख रहे हैं तो बहुत जल्दी आप माँ बनेंगी, ऐसी ऊर्जा यहाँ पर आ रही है। सो लेट्स सी और क्या आए थे। ओके ब्यूटीफुल, आई हैव द अथॉरिटी कार्ड। यस, अथॉरिटी इनके पास जरूर है विद द एम्परर कमिंग इन योर रीडिंग। एंड यस, यहाँ पे वही शार्प नोज, इयररिंग्स पहनना, कोरल लिपस्टिक लगाना यहाँ पे काफी आ रहा है। मार्केटिंग में हो सकते हैं ये पर्सन, इनके कनेक्शंस काफी स्ट्रांग है, ये टीम वर्क पे बिलीव करते हैं। आपके जो फ्यूचर स्पाउस हैं वेरी टैलेंटेड, इनका बिजनेस भी हो सकता है, काफी लोगों के लिए ऐसी वाइब भी आ रही है। समथिंग टू डू विद कंस्ट्रक्शन फील्ड, ऐसी यहाँ पे वाइब है। ऑफ शोल्डर पहनना इनको बहुत शौक है गाइस। अगर आप फीमेल्स के लिए देख रहे हो तो यस, ऑफ शोल्डर ड्रेसेस इनको पहनने का काफी शौक है। ये एक लॉकेट टाइप का भी पहनती हैं, सिल्वर कलर का लॉकेट विद हार्ट काफी लोगों के लिए यहाँ पे आ रहा है। एंड हेयर स्टाइल्स में एक्सपेरिमेंट करना, इनके जो हेयर है ना वो वेवी हैं, दे आर नॉट स्ट्रेट। ब्लैक एंड ब्राउन है इनके बाल, लेकिन स्ट्रेट नहीं है, वेवी है। एंड एक्सपेरिमेंट काफी करती हैं ये, ब्रेड्स पहनना। एंड जो बड़े बड़े हुप्स होते हैं ना, बड़ी बड़ी इयररिंग्स होती हैं सिल्वर कलर की, स्पेशली ये पर्सन पहनते हैं। ये स्टॉक मार्केट में भी हो सकते हैं, मार्केटिंग में हो सकते हैं ऑफ कोर्स, ऐसी वाइब यहाँ पर है। सेल्स में भी ये पर्सन दिख रहे हैं गाइस। सो आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आई है प्लीज डू हिट द लाइक बटन, सब्सक्राइब कर लो गाइस चैनल को, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना बिल्कुल मत भूलना। अगर पर्सनल रीडिंग चाहते हो तो स्लॉट्स ओपन है, यू कैन कॉन्टैक्ट मी वाया व्हाट्सएप। राधे श्याम की जय, राधा रानी की जय, राधे राधे।